switch it up like that. Switch it up, speaker box blast, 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 blast. We can switch it up like that. Switch it up, speaker box blast. Go, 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 go. We about to go. मेरा नाम है डुल्लू मोबाइल रिपेयर वाला। लोग मुझे प्यार से बुलाते हैं गुल्लू, कुछ लोग मुझे समझते हैं उल्लू। सो इस वीडियो में सबकी सीधा कर दूंगा मैं ठुल्लू। आइए आज हम लोग सीखते हैं मोबाइल चार्जर बनाने की विधि, न्यू टेक्निक जिसको बोलते हैं हम लोग। ऐसा सस्ता आइडिया आप लोग पैसे देख के भी वर्ल्ड में कहीं भी कोने में चल जाए, कहीं आपको नहीं मिलेगा ऐसा सस्ता। आप इस वीडियो को देखकर सीख सकते हैं और अपने घर में भी उपयोग कर सकते हैं। देखिए कैसे चार्जर को कैसे खोला जाता है। यहाँ दुकान में बहुत कोई खोलता है, बहुत मेहनत करके खोलता है, लेकिन मेरे पास आइडिया है। देखिए ये दुकान में खोलता है स्क्रू ड्राइवर से, बहुत मेहनत लगता है स्क्रू ड्राइवर, खुल नहीं ही नहीं है। देखिए हाथ दर्द कर रहा है। देखिए वीडियो देखिए खुला नहीं खुल रहा है, देखिए बेकार का यहाँ पे स्केच आ गया। ठीक है, देखिए ये वाला रट्ठा छुटाने का है, ये भी देखिए खुल ही नहीं रहा है। मेरे पास एक बेहतरीन टेक्निक है जो आप घर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन तरीके दिखाता हूँ। ये देखिए ये औजार है, न्यू औजार है मेरे पास, इसको आप ले लीजिए। देखिए खुल गया, खुला चार्जर इसको बोलते हैं।